morning, students. Yesterday we finished the topic that is the difference between primary tie and secondary tie of game. Today we start the new topic, and that is the method of collecting primary data of game. Method of collecting primary data, that is a new topic. So in this case, there are a number of methods. Okay, first one, that is direct inquiry. Direct inquiry means when we asking questions directly to the person, it's called direct inquiry. Okay. Next one, that is indirect inquiry. So we are not asking question directly to the person, but we are asking the question to the third person. That is called indirect inquiry. Okay. Next one, inquiry by telephone or email. Inquiry by telephone or email. It means we calling the persons and asking the questions one by one. That is called inquiry by telephone. Or suppose you can also send the email to the person to whom the question is asked. Okay. तो उसको आप email करके भी आप question पूछ सकते हो. That is a called inquiry by email. Okay. और next one, method of questioners. Method of questions में क्या होगा कि आपको one by one logically questions आपको बनाना है, and that should be fill up. Okay. आपको वो बना के रखना है और ask the persons directly. Okay. उसको जाके personally आपको one by one questions पूछना है. That is called method of questioners. Okay. उसके बाद जो है इंक्वायरी बाय लोकल न्यूज न्यूज रिपोर्टर. ओके, इंक्वायरी बाय लोकल न्यूज रिपोर्टर. तो यहाँ पे जो न्यूज रिपोर्टर है वो पर्सनली जाके आपको पूछ सकता है. सो दिस आर द मेथड्स ऑफ प्राइमरी डेटा. ओके, तो इसमें से आप कोई भी मेथड अप्लाई कर सकते हो व्हेन वी कलेक्टिंग द प्राइमरी डेटा. ओके, बराबर. सो देयर आर नंबर ऑफ डिफरेंट डिफरेंट मेथड. ओके, बट इन योर सिलेबस ओनली थ्री मेथड इज इंक्लूडेड, एंड फर्स्ट वन दैट इज द डायरेक्ट इंक्वायरी, second one that is indirect inquiry, and third one method of questioners. Okay, so that is we discuss in details. First one, that is a direct inquiry. Okay, so in this method an investigator himself or an enumerator appointed by him visit personally to the field and collect the necessary informations is called direct inquiry. Iska matlab ye hai ki jo aapko question puchna hai wo directly aap jaake inquiry kar sakte ho. अदरवाइज सपोज आप किसी एनिमेटर्स को अपॉइंट कर सकते हो, वो ऑन योर बिहाफ ही विल आस्क द क्वेश्चंस. ओके, दैट इज कॉल्ड डायरेक्ट इंक्वायरी. सो यहाँ पे बेनिफिट्स के ज़्यादा है और डिसएडवांटेज बहुत कम है. ओके, सो एडवांटेज इज मोर कम्पेयर टू डिसएडवांटेज. तो इसका जो भी रिजल्ट आएगा दैट शुड बी रिलायबल एंड एक्यूरेट, क्योंकि आप डायरेक्टली क्वेश्चन कर रहे हो. ओके, आप क्या कर रहे हो यहाँ पे, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ रहे हो, तो उसमें इसका जो भी रिजल्ट आएगा वो परफेक्ट आएगा. सो इन दिस केस एडवांटेज इज मोर कम्पेयर टू द डिसएडवांटेज. फर्स्ट एडवांटेज इज दैट द डेटा ऑब्टेन बाय दिस मेथड इज एक्यूरेट एंड रिलायबल. तो जो भी आप डेटा कलेक्ट करोगे वो एक्यूरेट होगा और इट इज यूजफुल इन योर कंपनी. सो ऑन द बेस ऑफ दिस इंफॉर्मेशन द मैनेजमेंट कैन टेक स्टेप्स. ओके, और कंक्लूजन्स व्हाट शुड बी डन इन फ्यूचर. सो दिस डेटा इज मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड this data is reliable. Okay, it can be used for future requirement also. Okay, so advantage, first advantage is very big. Okay, second one, person asking questions directly to the person. Okay, and suppose he has some doubt about the answering the question, he will ask directly to the person. Okay, iska matlab ye hai ki jab aap questions puch raha hai aapko aur aapko answer dene mein kuch confusion ho raha hai to aap directly usko puch sakte ho कि भाई इसका मतलब मेरे को समझ में नहीं आया, मेरे को समझाओ तो मैं इसका आंसर परफेक्ट दे सकूं. सो दैट इज द सेकंड बिगेस्ट एडवांटेज ऑफ दिस मेथड. ओके, थर्ड वन, पर्सनल डायरेक्ट द पर्सन डायरेक्टली आस्क क्वेश्चंस टू द पर्सन. ओके, तो यहाँ पे सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस भी वो पर्सन पूछ सकता है विच इज बेनिफिटेड टू द कंपनी. कंपनी के बेनिफिट में और भी सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस आप पूछ सकते हो ताकि फ्यूचर में वो इन्फॉर्मेशंस आप यूज करके कंपनी को बेनिफिट मिल सकता है उसका. ओके, दैट इज द थर्ड एडवांटेज ऑफ दिस मेथड. नेक्स्ट वन, दैट इज एडवांटेज नंबर फोर. यहाँ पे जो आपकी आपका जो एरिया है, ओके, वो कम होगा, स्मॉल होगा, तो आप ये मेथड्स आपके लिए बहुत ही यूजफुल है. बट सपोज ऑपोजिट ऑफ दैट, सपोज ऑफ योर एरिया इज वेरी वाइड. ओके, यहाँ पे बहुत सारे पर्सन से आपको इंटरव्यू लेना है, सो दिस मेथड इज एक्सपेंसिव. ओके, तो यहाँ जहाँ पे आपका एरिया स्मॉल है वहाँ पे आप इसकी इंक्वायरी कर सकते हो, ये मेथड अप्लाई कर सकते हो. पर जहाँ पे आपका जो एरिया बहुत बड़ा है तो वो यहाँ पे नहीं हो सकता. ओके, सो एडवांटेज का क्या है कि जहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन्स कम है वहाँ पे आप ये इंक्वायरी डायरेक्टली कर सकते हो. ओके, दैट इज एडवांटेज नंबर फोर. नाउ नेक्स्ट वन, दैट इज एडवांटेज नंबर फाइव.
Sometimes when respondents are unwilling to give particular types of information, the admitters can get such information indirectly by asking supplementary questions and giving assurance against the misuse of the information provided by him. इसका मतलब ये है कि जब आप डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछते हो ओके तो सामने वाला आपको जो आंसर्स दे रहा है ओके पर कभी कभी वो घबराता है कि नहीं यार जो आंसर इन्फॉर्मेशन दे रहा है उसका कुछ मिस यूज ना हो ओके तो वो जो क्वेश्चंस पूछ रहा है उसको एश्योरेंस देना होगा कि मैं जो आपको क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ और आप जो आंसर्स दे रहे हो उसका कभी भी फ्यूचर में मिस यूज होने वाला नहीं है क्योंकि ये यहाँ पे पॉसिबल है. वाई पॉसिबल? बिकॉज पर्सन आस्किंग डायरेक्टली टू द पर्सन. सो ये पॉसिबल है. सो दैट इज द बिगेस्ट फिफ्थ एडवांटेज ऑफ दिस मैथड. ओके ये हुए आपके एडवांटेज. ओके नाउ वी टॉकिंग अबाउट डिसएडवांटेज. डिसएडवांटेज ऑलरेडी आई सेड दैट यहाँ पे डिसएडवांटेज बहुत कम है. एडवांटेज बहुत ही ज़्यादा है इसके. ओके सो वी टॉक अबाउट फर्स्ट डिसएडवांटेज ऑफ दिस मैथड एंड दैट इज यहाँ पे आपका जो टाइम है. ओके सपोज इफ एरिया इज वेरी वाइड तो यहाँ पे आपका टाइम मनी और एनर्जी तीनों ज़्यादा वेस्ट होने वाले है. ओके इफ द एरिया इज वेरी वाइड देन दिस मेथड इज नॉट पॉसिबल. ओके यहाँ पे आपका जो टाइम है एनर्जी है ओके वो ज़्यादा वेस्ट होगा. ओके मनी ज़्यादा वेस्ट होगा बिकॉज यू हैव टू अपॉइंटेड नंबर ऑफ पर्सन. दैट्स वाई दिस मैथड इज एक्सपेंसिव. ओके सो ये यहाँ पे जो आपका जो एरिया स्मॉल है तो आप इंक्वायरी कर सकते हो बट आपका जो एरिया वाइड है तो वहाँ पे आप ये मेथड अप्लाई कर सकते नहीं. ओके दिस इंफॉर्मेशन कलेक्टेड बाय दिस मेथड मे बी लेस रिलायबल इफ द एनिमेटर्स आर अनट्रेन. ओके तो जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो ट्रेन इंसान नहीं है तो शायद यहाँ पे आपको बेनिफिट नहीं मिल सकता इस मेथड का. ओके तो सबसे पहले जो जो पर्सन को आपने अपॉइंट किया है इट शुड बी ट्रेन हाउ टू आस्क द क्वेश्चंस इन द फील्ड. ओके तो उसको ट्रेनिंग देनी होगी किस तरह से आपको क्वेश्चंस पूछने हैं और किस तरह से आपको डेटा कलेक्ट करना है. ओके सो दिस इज कॉल्ड डायरेक्ट इंक्वायरी एंड एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज ऑफ दिस मेथड वी ऑलरेडी डिस्कस. ओके सो इन नेक्स्ट वीडियो वी आर टॉकिंग अबाउट इनडायरेक्ट इंक्वायरी. सो थैंक्स अ लॉट.